हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ऑनलाइन स्टडी पॉइंट। दोस्तों, जनरल साइंस का आज पार्ट 3 है जिसमें हम डिस्कस करेंगे टॉप 25 एमसीक्यूज जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। दोस्तों, वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। डेफिनेटली ये वीडियोस आपके आने वाले एग्जाम के लिए हेल्प करेगी। और दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करिए और ऑनलाइन स्टडी पॉइंट को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और दोस्तों, यह वीडियो आपको डेली 8 बजे शाम को प्राप्त हो जाएगा। आप लोग जरूर देखिएगा और अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, इससे हमें इसको और बेहतर बनाने में हेल्प मिलेगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। सबसे पहला क्वेश्चन है आज का, पास्कल किसका मात्रक है? तो देखिए, पास्कल का जो ये किसका मात्रक है, तो ये दाब का मात्रक है। ठीक है, और ये एसआई यूनिट में दाब का मात्रक पास्कल है। ठीक है, देखिए यहीं पे ऊर्जा और ऊष्मा इन दोनों का मात्रक है जूल, और गति का जो मात्रक है आपको पता होगा मीटर प्रति सेकंड है। ठीक है, देखिए ये एसआई का फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए एसआई का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट, यानी कि ये एक तरह का अंतरराष्ट्रीय मात्रक प्रणाली है। ठीक है, एसआई यूनिट। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस प्रकार के ऊतक यानी कि टिश्यू शरीर की सुरक्षा कवच का कार्य करती हैं? तो देखिए हमारे शरीर में बहुत से तरीके के जो है टिश्यूज होते हैं, ऊतक होते हैं, और ये अलग अलग कार्य करते हैं। ठीक है, तो जो हमारी शरीर की सुरक्षा प्रदान करते हैं ये ऊतक है एपिथेलियमी ऊतक है, और ये हमारे शरीर को रक्षा प्रदान करते हैं। देखिए ऊतक होता क्या है, टिश्यूज होते क्या है? तो देखिए कि किसी भी जीव के शरीर में कोशिकाओं के एक ऐसे समूह को हम ऊतक कहते हैं जिसकी उत्पत्ति एक समान हो और वो एक विशेष कार्य करती है, उसको ही हम ऊतक या टिश्यू कहते हैं। ठीक है, और ये एपिथेलियमी ये हमारे शरीर को जो है रक्षा प्रदान करती है, सुरक्षा प्रदान करती है। ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, कपास के पौधे का वंशीय नाम यानी कि जेनेरिक नेम क्या है? देखिए इसको हम जेनेरिक नेम या वनस्पतिक नेम भी कहते हैं। ठीक है, तो देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गॉसिपियम इसका राइट आंसर है, यानी कि कपास के पौधे का जेनेरिक नेम है। ठीक है, यहाँ पे देखिए मैंगीफेरा इंडिका ये जो आम का नाम है। ठीक है, और ट्रिटिकम एस्टिवम और एरिकिस हाइपोजिया, ये देखिए कि जो ट्रिटिकम जो है ये गेहूं के पौधे का वनस्पतिक नाम है। ठीक है, और मूंगफली के जो पौधे हैं, मूंगफली का जो वनस्पतिक नाम है उसका नाम है एरिकिस हाइपोजिया है। ठीक है, तो देखिए कुछ इस तरह के कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि जो है वनस्पतिक नाम, तो इस तरह के जो रिलेटेड चीज़ें हैं इसको आप अच्छे से याद रखेंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्षा की बूंद गोलाकार क्यों होती है? तो देखिए वर्षा की बूंद जो है गोलाकार, इसका क्या कारण है? तो इसका कारण है पृष्ठ तनाव, यानी कि सरफेस टेंशन के कारण जो वर्षा की बूंद है वो गोलाकार होती है। और सरफेस टेंशन यानी कि पृष्ठ तनाव होता क्या है? तो देखिए कि जो पृष्ठ तनाव है प्रत्येक द्रव की एक जो है प्रवृत्ति होती है, एक विशिष्ट गुण होता है जिसके कारण वो क्या होता है, सिकुड़ जाती है और एक मिनिमम सरफेस एरिया पे जो है वो जो एकत्रित हो जाती है, और इस गुण को, इस विशिष्ट क्वालिटी को हम पृष्ठ तनाव कहते हैं। ठीक है, और जिसके कारण हमने देखा वर्षा की बूंद जो है गोलाकार होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, कुछ वाहनों में कोहरे वाली रातों में पीली बत्तियां क्यों लगाई जाती है? देखिए पीली बत्तियां जो इसलिए लगाई जाती है, या कई बार आपने देखा होगा जो लाइट है उसके ऊपर पीला जो है पेपर या जैसे जिल्द वाली कागज वो लगाई जाती है ताकि जो पीली रोशनी निकले। इसका कारण क्या है? देखिए पीली प्रकाश जो है कोहरे को भेदता है जिससे सड़क साफ दिखती है, और जो है रात को चलने में जो वाहनों को जो है कोहरे वाले टाइम पे जो है रातों में जो ये मदद मिलती है, इसलिए जो है पीली बत्तियों का प्रयोग किया जाता है वाहनों के लाइट में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस ग्रंथि यानी कि ग्लैंड्स द्वारा हड्डियों और मांसपेशियों के विकास को नियंत्रित किया जाता है? तो देखिए कौन सी ऐसी हमारी ग्लैंड्स है जो हमारी हड्डियों और मांसपेशियों को जो है जो डेवलपमेंट है उसको जो है कंट्रोल करती है, नियंत्रित करती है? वो है पिट्यूटरी। देखिए पिट्यूटरी जो है ग्लैंड्स है जो हमारी एक तरह से हड्डियों और मांसपेशियों को नियंत्रित करती है। देखिए ये हम कई बार एक क्वेश्चन ये भी आता है कि जो ये ग्लैंड्स होता कहाँ है? तो ये देखिए ये हमारे मस्तिष्क में होता है, आप इस फिगर में देख रहे होंगे। ठीक है, ये है पिट्यूटरी ग्लैंड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो देखिए रॉकेट जो है कौन से सिद्धांत पर कार्य करता है? तो देखिए ये संवेग संरक्षण के नियम पर कार्य करता है रॉकेट। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, संवेग संरक्षण के नियम। अब ये संवेग संरक्षण का सिद्धांत होता क्या है? तो देखिए किसी भी निकाय यानी किसी भी बॉडी पर कोई अगर बाह्य बल कार्य नहीं कर रहा है, यानी कि उस पर कोई अगर बाहर से कोई बल ना लगाया जाए, तो देखिए उस वस्तु या उस निकाय का जो कुल संवेग जो है एक नियत रहता है, फिक्स रहता है,
और जो संवेग को ना ही उत्पन्न कर सकते हैं ना ही नष्ट कर सकते हैं, और केवल उसको एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। ठीक है, तो ये संवेग संरक्षण का सिद्धांत है और इसी सिद्धांत पर रॉकेट कार्य करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, थर्म किसका मात्रक है। देखिए थर्म किसका मात्रक है, अगर इसको अच्छे से आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, THERM थर्म। ठीक है, तो देखिए थर्म क्या है, ये ऊष्मा का मात्रक है। ठीक है, देखिए थर्म से बना है थर्मामीटर, और थर्मामीटर से क्या नापते हैं हम, टेम्परेचर, यानी कि जो है जो हमारी ऊष्मा बॉडी की जो टेम्परेचर है वो नापते हैं। तो थर्म से बना है थर्मामीटर, और थर्म किसका मात्रक है, ये ऊष्मा का मात्रक है। ठीक है, यहाँ पे देखिए गति का मात्रक मैंने पहले ही बताया है। अभी देखिए ऊष्मा धारिता का मात्रक क्या है, जूल प्रति केल्विन है, और कोणीय वेग का मात्रक जूल सेकंड है। तो कई बार ये भी पूछा गया कोणीय वेग, देखिए कुछ तरह इस तरह के जो है जब भी मात्रक पूछे जाते हैं तो इस तरह के पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इसलिए ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्टील की गोली पारे में क्यों तैरती है। तो देखिए स्टील की जो गोली है अगर पारे में हम डुबोते हैं तो वो तैरने लगती है। तो देखिए इसका मेन क्या कारण है, तो देखिए पारे का घनत्व स्टील की अपेक्षा अधिक होती है। तो देखिए इसका राइट आंसर यही होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पारे का घनत्व स्टील की अपेक्षा अधिक होती है। ठीक है, और देखिए कि स्टील की गोली जब हम देखते हैं कि जो रूम टेम्परेचर पर हम जो पारे के अंदर डालते हैं तो उसमें तैरने लगता है, इसलिए क्योंकि जो उसका जो घनत्व है वो पारे के घनत्व से कम होता है, यानी कि पारे का घनत्व ज़्यादा होता है और स्टील की गोली का घनत्व कम होता है। ठीक है, यानी कि इसका एक सेंस ये हम निकाल सकते हैं कि यानी कि जो कोई चीज़ सघन होगा, सघन चीज़ में जो है कोई विरल चीज़ जो है तैरेगी। ठीक है, तो इस तरह हमने देखा कि जो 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 स्टील है वो हमारा विरल है, और यहाँ पे सघन क्या है, पारा है। तो सघन चीज़ में जो है विरल चीज़ तैरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, वायुमंडल में किस गैस की उपस्थिति के कारण वायु में पीतल का रंग फीका पड़ जाता है। तो देखिए पीतल का रंग इसलिए फीका पड़ता है क्योंकि हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण जो है पीतल का रंग फीका पड़ जाता है। देखिए पीतल क्या होता है, ये जिंक और कॉपर के मिश्रण से बना हुआ एक मिश्र धातु है पीतल। ठीक है, और देखिए पीतल ये एक तरह से हम देखते हैं कि पीतल में जो मौजूद कॉपर होता है वो हवा में मौजूद ऑक्सीजन के साथ जो है रासायनिक क्रिया करती है, जिसके कारण हम देखते हैं कि उसका जो कलर जो है फेडेड हो जाता है, यानी कि फीका पड़ जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पानी का घनत्व यानी कि डेंसिटी किस ताप पर यानी कि टेम्परेचर पर अधिकतम होता है। तो देखिए पानी का जो घनत्व है डेंसिटी वो सबसे अधिक कहाँ पर होता है, तो ये 4 डिग्री सेल्सियस पर इसकी डेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है। देखिए जब भी हम जो है जो पानी का जो घनत्व है वो टेम्परेचर पर निर्भर करता है। जब भी हम पानी को जो है हम कमरे के ताप पे रखते हैं, अगर अधिक ठंडा होने लगता है तब वो धीरे धीरे इसकी जो है डेंसिटी बढ़ने लगती है। लेकिन एक टाइम ऐसा आता है जब 4 डिग्री सेल्सियस पर वो सबसे अधिक इसका घनत्व होता है। ठीक है, तो कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि पानी का घनत्व सबसे अधिक किस टेम्परेचर पे है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसी वस्तु के विस्थापन इनके डिस्प्लेसमेंट के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है। तो देखिए डिस्प्लेसमेंट इनके विस्थापन के बारे में बताना है, तो देखिए यह वस्तु द्वारा तय की गई दूरी से कम हो सकता है, यानी कि डिस्टेंस से डिस्प्लेसमेंट कम हो सकता है। देखिए कैसे हो सकता है, देखिए इस फिगर में देखिए आप पता लगा सकते हैं। देखिए कि किसी वस्तु द्वारा अगर इस तरह की कोई डिस्टेंस कवर की जाती है लेकिन एग्जैक्ट में इसकी डिस्प्लेसमेंट कितनी है ये है, तो ये जो डिस्प्लेसमेंट है हमेशा कई बार हम देखते हैं कि डिस्प्लेसमेंट दोनों बराबर हो सकती है, और लेकिन इसमें देखेंगे डिस्टेंस से हमेशा ये कम हो सकती है। ठीक है, तो एक तरह से हम देखेंगे कि डिस्टेंस से डिस्प्लेसमेंट कम हो सकती है। ठीक है, और ऐसा नहीं कि हमेशा होगा, क्योंकि कई बार ये बराबर भी हो सकता है। ठीक है, इसलिए यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है हमेशा कम होगी, नहीं ऐसा नहीं है, कम हो सकता है लेकिन कभी कभी वो बराबर भी हो सकता है। डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस दोनों बराबर भी हो सकती है, इसलिए जो है हम डी ऑप्शन नहीं ले रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जेरप्थैल्मिया को रोकने के लिए किस विटामिन की आवश्यकता होती है। तो देखिए जेरप्थैल्मिया को रोकने के लिए विटामिन ए की आवश्यकता होती है। और देखिए जेरप्थैल्मिया में होता क्या है, तो देखिए कि आंखों से जो आंसू जो है निकलने की जो प्रक्रिया है वो रुक जाती है। ठीक है, और ऐसी कंडीशन में कब होती है, जब विटामिन बी की कमी हो जाती है। ठीक है, तो इसके लिए विटामिन ए की आवश्यकता होती है, विटामिन ए की आवश्यकता होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, रोग और उसके कारणों की सही विकल्प है। हमें यहाँ पे बताना कि इसमें सही विकल्प कौन सा है। तो देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एथलीट फुट, ये फंगस यानी कि कवक के कारण होता है। ठीक है,
देखिए यहाँ पे जो कवक से होने वाले रोग है, कुछ उनके मैं नाम बताता हूँ। देखिए कि ये है गंजापन, दमा और दाद, खाज, एथलीट फूड, ये सारे कवक के कारण होते हैं। और इसको याद करने की एक ट्रिक है, गंजा, दमाद, खाए फ्रूट, यानी कि देखिए गंजापन से ये हो गया गंजा, दामा से जो हो गया दमा, द से हो गया दाद और खा से हो गया खाज, और यहाँ पे एथलीट फूड से ए फ्रूट। तो इस ट्रिक से आप इसको याद रख सकते हैं कि कवक से होने वाले रोगों के नाम। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं। अतिसार रोग यानी कि जिसको हम कहते हैं डायरिया, ये किसके कारण फैलता है? तो देखिए अतिसार जो रोग होता है वो मक्खी के द्वारा फैला जाता है। ठीक है, तो देखिए मक्खी के द्वारा ये डायरिया होता है। देखिए यहाँ पे मच्छर की अगर हम बात करें तो देखिए दो ऐसे मच्छर है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि मादा एडिस मच्छर के काटने से या इसके जो वाहक है वो है डेंगू, यानी कि मादा एडिस से जो है डेंगू फैलता है और मादा एनीफिलिस से जो है ये मलेरिया फैलता है। ठीक है, ये दोनों चीज़ आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पे तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है कुत्ते के काटने से क्या होता है। तो क्या आप कमेंट बॉक्स में ये बता सकते हैं कि कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? ठीक है, तो देखता हूँ कितने लोगों ने ये सही आंसर देंगे। और मैंने कल जो क्वेश्चन पूछा था, काफ़ी लोगों ने एटॉमिक जो AMU का राइट आंसर दिया है, एटॉमिक मास यूनिट, काफ़ी लोगों ने इसमें सही आंसर दिया, लगभग सभी लोगों ने इसका राइट आंसर दिया है। अब आज देखता हूँ कि इसका आंसर कौन कौन सही दे पाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यकृत यानी कि लीवर में कार्बोहाइड्रेट के रूप में संचित अपचा भोजन क्या कहलाता है? तो देखिए अपचा भोजन को जो है हम देखते हैं यकृत यानी कि लीवर में, इसको कहते हैं ग्लाइकोजन कहते हैं। तो हमारे जो लीवर में जो अपचित जो भोजन होता है उसको हम ग्लाइकोजन कहते हैं। आप इस फिगर में देख रहे हैं ये हमारा यकृत, और इसमें जो अपचा भोजन है उसको ग्लाइकोजन कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी तंत्रिका मस्तिष्क से जुड़ी होती है और खोपड़ी से निकलती है? तो देखिए कि कुछ ऐसे नसें होते हैं जो हमारे मस्तिष्क की जो फोरहेड होता है उससे जुड़कर पूरे जो हमारे खोपड़ी तक पूरे फैली होती है। तो देखिए ये नसें हैं क्रेनियल नसें, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और देखिए कि ये है, आप फिगर में देखे होंगे ये है क्रेनियल। ठीक है, और ये जो है एक तरह से यहाँ से जुड़ के जो फोरहेड से जुड़ के पीछे तक जाती है, तो इसलिए एक तरह से ये पूरा जो है बंडल होता है नसों का। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, एटीपी का अभिप्राय क्या है, यानी कि इसका फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए इसका फुल फॉर्म है एडिनोसिस ट्राइफॉस्फेट, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और देखिए एटीपी क्या काम होता है? तो देखिए एटीपी एक तरह से एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो हमारे जो काफ़ी सारे जो लिविंग सेल है उसको जो है ये एनर्जी प्रोवाइड करता है, और इससे हमें देखते हैं कि मसल्स में और जो हमारे नर्व इम्पल्स हैं इन सारी चीज़ को जो ये एक तरह से एनर्जी जो है प्रदान करता है। और इसका केमिकल फॉर्मूला क्या है? C10H16N5O13P3। तो देखिए कई बार ये केमिकल फॉर्मूला भी पूछ लिया जाता है, तो ये चीज़ भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आवर्त सारणी में सबसे हल्के गैस कौन सी है? तो देखिए हल्के गैस सबसे कौन सी है? तो देखिए ये हीलियम गैस है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो देखिए यहाँ से दो क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है कि आवर्त सारणी में सबसे प्रथम स्थान किसको दिया गया, वो है हाइड्रोजन को। क्योंकि देखिए आवर्त सारणी जो आधुनिक आवर्त सारणी है इसको जो है वहाँ के जो तत्वों के परमाणु क्रमांक के जो है बढ़ते हुए क्रम में सजाया गया, और हाइड्रोजन का परमाणु क्रम सबसे कम होता है, एक होता है, इसलिए इसको सबसे पहला स्थान प्राप्त किया हुआ है। ठीक है, और कल मैंने सबसे पूछा था क्वेश्चन एक लास्ट में कि आवर्तों की संख्या कितनी होती है, वो 7 है, और सभी ने इसका राइट आंसर दिया है। ठीक है, और देखिए इसमें ग्रुप कितने होते हैं? 18 ग्रुप होते हैं, और आवर्तों की संख्या 7 होती है हमारे मॉडर्न पीरियडिक टेबल में। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर के रक्त का थक्का बनने में कौन महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो देखिए जो थक्का जमने में, इनकी थक्का बनने में, यहाँ पे बनने में है। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे कि थक्का बनने में महत्वपूर्ण भूमिका कौन निभाता है, तो यह है प्लेटलेट्स। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। और देखिए एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, कल भी मैंने बताया था कि हमारे शरीर में प्लेटलेट कितना होता है। तो देखिए 1.4 से लेकर 1.5 से लेकर 4.5 लाख तक होती है। ठीक है, और देखिए एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, यहाँ पे देखा कि थक्का बनने में महत्वपूर्ण भूमिका प्लेटलेट निभाती है, परंतु थक्का जमने अगर नहीं जमता है तो उसका क्या कारण होता है, किसकी कमी के कारण? तो विटामिन के कमी के कारण हमारे रक्त में थक्का यानी कि क्लॉटिंग नहीं बनता है। ठीक है, और विटामिन के स्रोत मैंने कल भी बताया था, पत्ता गोभी, ब्रोकली, पालक और चुकंदर, ये सारी चीज़ में विटामिन के पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एंटीजन के कार्यों में से एक है? तो देखिए हमारी
बॉडी में बहुत सारे एंटीजन होते हैं। तो देखिए एंटीजन का एक क्या कार्य है इसमें, तो देखिए प्रतिरक्षा प्रणाली को ट्रिगर करता है, यानी कि जो हमारी जो रक्षा करती है बॉडी में जो एंटीजन है उसको एक तरह ट्रिगर करता है, उसको प्रमोट करती है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव क्या हो जाता है। ठीक है, तो देखिए इसके जो पृष्ठ तनाव है वो क्या होता है, घट जाता है। ठीक है, देखिए डिटर्जेंट क्या होता है, जिसको हम कहते हैं साइंस की भाषा में अपमार्जक बोलते हैं। ठीक है, तो देखिए एक तरह का एक जो है ये सर्फेकेंट होता है, और ये एक तरह से हम देखते हैं जिसके तनु विलयन में हम देखते हैं कि क्या होता है कि सफाई की क्षमता होती है। ठीक है, हम इसलिए देखते हैं कि जो डिटर्जेंट है उससे कपड़ों की सफाई वगैरह ये सब चीज़ हम करते हैं। और देखिए ये क्या होता है कि एल्किल बेंजीन सल्फोनेट होते हैं, और जो साबुन के समान होते हैं, किंतु ये कठोर जल में साबुन से अधिक विलय होते हैं, और इसी कारण हम देखते हैं कि ये धुलाई में जो है इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, पानी के अंदर हवा का एक बुलबुला किस तरह बर्ताव करता है। तो देखिए पानी के अंदर हवा का बुलबुला किस तरह काम करता है, तो देखिए कि ये एक तरह से हम देखते हैं एक अवतल लेंस की तरह काम करता है। ठीक है, क्यों ऐसा काम करता है, तो देखिए कि इसका मेन रीज़न क्या है। देखिए इसका मेन रीज़न ये है कि जब भी किसी लेंस को जो है ऐसे द्रव में डुबाया जाता है जिसका अपवर्तनांक लेंस की अपवर्तनांक से अधिक होता है, तो ऐसे में क्या होता है, फोकस दूरी बढ़ जाती है। ठीक है, और उसकी क्षमता घट जाती है, और इस समय क्या होता है, इसकी जो नेचर है, प्रकृति है लेंस की, वो बदल जाती है। इनकी उत्तल लेंस अवतल लेंस की भांति, और उत्तल लेंस जो है ये उत्तल लेंस अवतल लेंस की भांति, और अवतल लेंस उत्तल लेंस की भांति कार्य करता है। और ऐसे में हम देखते हैं कि अगर हम देखते हैं जब पानी में हवा का बुलबुला एक तरह से हम देखते हैं उत्तल लेंस की तरह हमें दिखाई देता है, प्रतीत होता है, परंतु उसका जो व्यवहार में वो एक अवतल लेंस के समान कार्य करता है। ठीक है, तो इसलिए हम देखते हैं कि जब पानी में हम देखते हैं कि जो हवा का बुलबुला है वो एक तरह से हम देखते हैं कि अवतल लेंस की तरह कार्य करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पौधे और पशु सामग्री। देखिए ये एक डेफिनेशन है। ठीक है, जिसमें हम कह रहे हैं पौधे और पशु सामग्री के पूर्ण या आंशिक अपघटन द्वारा गठित मिट्टी के कार्बनिक घटकों को क्या कहा जाता है। इनकी देखिए एक तरह से एक डेफिनेशन है, हमें बताना है कि ये किसको कहते हैं। तो देखिए ह्यूमस को कहा जाता है। देखिए इसमें ह्यूमस होता क्या है, तो देखिए जो पेड़ पौधे और इन सारी चीज़ें गलने सड़ने से जो एक पदार्थ बनता है जिसको हम कहते हैं ह्यूमस, हम एक तरह से कहते हैं उर्वरक चीज़ें होती है ये सारी चीज़ें। ठीक है, और देखिए यहाँ पे हमने देखा कि जीवांश क्या होता है। देखिए जीवांश क्या होता है, किसी भी विलुप्त जंतु या पौधे के किसी समय जीवित रहने के जो प्रमाण मिलते हैं उसको हम जीवांश कहते हैं। ठीक है, और जो फ्लोरा वो किसी समय में देखिए किसी पशु के जीवित रहने या जीवन यापन करते हैं तो उसको हम जो फ्योना कहते हैं, और एक विशेष क्षेत्र में किसी समय में पाए जाने वाले जो पौधे हैं उसको हम फ्लोरा कहते हैं। तो कुछ इस तरह की ये जो डेफिनेशन है डिफरेंस, इसको आप याद रखेंगे, कई बार आपको पढ़ने में हेल्प मिलेगी। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, उस धातु का नाम बताइए जो प्रकाश का सबसे अच्छा परावर्तक है। तो देखिए अच्छा परावर्तक यानी कि रिफ्लेक्शन पैदा करता है वो है सिल्वर। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे जो है करेक्ट होगा। गलती से आप गोल्ड ना करिएगा, क्योंकि गोल्ड में आपको दिखेगा कि ये ज़्यादा अच्छा हो सकता है, लेकिन चांदी यानी कि सिल्वर सबसे अच्छा परावर्तक होता है। ठीक है, तो देखिए इस तरह से हमने कल भी मैंने बताया था रिफ्लेक्शन क्या होता है। जब भी कोई जो प्रकाश की किरणें किसी चमकदार वस्तु पर पड़ती है और वो वापस लौट आती है तो इसको हम कहते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट यानी कि परावर्तन कहते हैं। ठीक है, और जो सबसे खुरदरे और रफ सरफेस होते हैं उसमें हम देखते हैं कि जो रिफ्लेक्शन सबसे कम होता है। और अभी हमने देखा कि रजत यानी कि सिल्वर है, तांबा, इसमें सबसे ज़्यादा ये होता है, सॉरी चांदी, इसमें जो है सिल्वर में सबसे अधिक ये रिफ्लेक्शन होता है। ठीक है, अब आज का क्वेश्चन है, कौन सी बीमारी प्रोटोजोआ के कारण होती है। तो आप अगर मेरा वीडियो रेगुलर देख रहे हैं तो इसका आंसर जरूर करेक्ट कर पाएंगे। ठीक है, तो कौन सी बीमारी प्रोटोजोआ के कारण, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से शेयर करिए, लाइक करिए और हमें फीडबैक जरूर दीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हैव ए वंडरफुल डे अहेड।